तो दोस्तों आवाज़ आपने सुन ली थी। और मैं आपको बताता हूँ, ये जो नट देख रहे हैं ना, अब इसमें ऊपर वाला नट, ये नट होता है इसमें, ये वाला आपको खोलना है इसको। ये ऊपर वाला 2 नट दिख रहे हैं ना इसमें, तो ऊपर वाला नट आपको खोलना है। इसका जो ड्रम होता है ना, वो हमें बाहर निकालना है इसका। और फिर मैं आपको बताता हूँ कि उसको किस तरीके से हम ठीक करेंगे, इसकी आवाज़ को हम कैसे बंद करेंगे, मैं भी बताता हूँ आपको। ये खोल करके ड्रम बाहर निकालेंगे। अभी देखते रहिए आप, वीडियो में बन रही है दोस्तों। तो दोस्तों ड्रम के ऊपर ये कवर लगा रहता है, इसको निकालेंगे। इसमें एक स्क्रू लगा रहता है, यहाँ से खोल करके, ये LG कंपनी की मशीन है, इसको निकाल लेंगे बाहर कवर को, तभी आप ड्रम निकाल सकते हैं इसका। तो इसमें लॉक रहते हैं साइडों में, बड़ी आसानी से निकल जाएगा ये देखिए निकल गया है। अब ड्रम को बाहर निकाल करके इसके अंदर की जो सील होती है ना, उसको भी चेक करेंगे एक बार। अब ये सील को एक बार देख लेते हैं कि कहीं से कटी फटी तो नहीं है, कहीं से कटी हुई है या कहीं से फट तो नहीं है यही है। क्योंकि जब आपने ड्रम निकाल लिया तो ये काम भी आप कर सकते हैं। तो ये निकाल लिए मैं। अब दोस्तों ड्रम तो हमने निकाल लिया। अब ये जो है ना, इसकी मोटर जो है ना, इसको हम चला कर देखेंगे कि ये सही चल रही है या नहीं चल रही है। तो मैं इसकी मोटर को चला कर देख लेता हूँ कि ये तो आवाज़ तो नहीं करती कहीं है। अब मैंने इसको चला दी है, देखो मोटर बिल्कुल एकदम सही चल रही है, साइलेंट होकर चल रही है, कोई आवाज़ नहीं है मोटर के अंदर। और देखो मैं इसके एम्पेयर भी आपको दिखाता हूँ, ये एम्पेयर भी सही ले रही है। इसका मतलब है मोटर में कोई प्रॉब्लम नहीं है, मोटर बिल्कुल ओके है। तो उसको ड्रम को हम सही करेंगे, वो इसी की वजह से जो आवाज़ आ रही है, ड्रम में प्रॉब्लम है। अब आप वीडियो में बन रही है, देखते रहिए कि ड्रम को हम मैं किस तरीके से जो है इसको सही करेंगे। और फिट करने के बाद इसमें बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आएगी। मैं ये सोल्यूशन जो है आपको बताते हैं, देखते रहिए वीडियो। दोस्तों देखिए हमारे पास ड्रम है, और ड्रम की जो साफ्ट होती है वो कैसे जो है, मतलब इस पे जो है ना काली हुई पड़ी है, ये काली हुई रखी है। देखो इस पे जो है ना, जो ग्रीस होती है ना, वो काली हो गई है, बिल्कुल ख़राब हो गई है ग्रीस इसकी बिल्कुल एकदम। यानी कि इसका जो चिकनाटपन होता है ना ग्रीस का, वो ख़त्म हो चुका है। और इस पर आप देखेंगे जर भी आ रहा है, यानी कि इस पर जर भी आ रहा है, पूरी इस पर यहाँ पर जर आ रहा है। तो इसको अच्छी तरीके से पहले साफ़ करेंगे, इसका जर भी साफ़ करेंगे, पूरी ग्रीस को साफ़ करेंगे बढ़िया करके। और इस पर रेक मार मारेंगे, रेक मार लगाएंगे, इस पर अच्छे प्रकार से सफाई कर लेंगे इसकी। और फिर इसको फिट करेंगे। फिर देखते हैं इसमें यही प्रॉब्लम आती है कि नहीं। तो सबसे पहले मैं इसको साफ़ कर लेता हूँ, ठीक है। गाड़ी का ब्लेड लेंगे और हल्के हल्के से चारों तरफ से इसके जो ऊपर जो थोड़ा वो जर होता है ना, वो सफाई कर लेंगे इसकी अच्छे से। तो आप देख रहे हैं मैं जो ये वाला नीचे वाला हिस्सा है ना, इसको साफ कर रहा हूँ। ये देखो मार लेंगे। आप वीडियो को देखते रहे, मैं क्या क्या कर रहा हूँ इसमें, फिर आपको ऐसे ही करना है। इसकी आवाज़ बंद हो जाएगी क्योंकि मोटर में कोई आवाज़ नहीं है, ये इसी वजह से आवाज़ आती रहती है। क्योंकि वो ग्रीस जो है ना, वो ग्रीस जो है ख़राब हो जाती है, काली हो जाती है ग्रीस के अंदर जो चिकनाटपन होता है वो ख़त्म हो जाता है पूरा ग्रीस का। तो दोस्तों मशीन को चला करके देखते हैं। मैंने ड्रम इसके अंदर फिट कर दिया है, जैसे हमने निकाला था ऐसे ही ड्रम को लगा देंगे। और इसको मैं मशीन को चला करके देखते हैं। देखो मशीन बिल्कुल एकदम साइलेंट होकर चल रही है, क्योंकि आवाज़ बिल्कुल बंद हो गई है इसकी। अब मैं आपको इसकी मोटर भी दिखा देता हूँ पीछे से, कि मोटर भी बिल्कुल एकदम सही चल रही है, कोई आवाज़ भी नहीं है मोटर के अंदर, आप देख ही पा रहे हैं।
इसके एम्पेयर भी देख लेते हैं। एम्पेयर भी सही ले रही है बिल्कुल, क्योंकि मशीन बिल्कुल ओके हो गई है। जो प्रॉब्लम इसके अंदर थी वो हमने सोल्व कर दी है दोस्तों। तो इस तरीके से हम आवाज़ को बंद कर सकते हैं, क्योंकि इसकी ड्रम के अंदर प्रॉब्लम थी। मोटर को अलग से चला करके देख लेते हैं, और अगर मोटर के अंदर आवाज़ नहीं है तो ड्रम में प्रॉब्लम होती है। ड्रम को हम इस तरीके से काम करके आसानी से सही कर सकते हैं इसकी आवाज़ को। तो वीडियो अच्छी लगी